फ्रेंड्स, तो गाड़ी आई है हमारे पास ऑल्टो। तो कस्टमर काफ़ी परेशान है। तो कस्टमर का कहना है कि टायर से एक नॉइस आ रही है, तो कस्टमर रात में फंसे है। तो फ्रेंड्स अभी हमने इसमें चेक करा फ्रेंड्स, ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए क्लिपर की आवाज़ है फ्रेंड्स, जो कि चलती बार खटखट की आवाज़ कर रही है। तो इस नॉइज़ से कस्टमर काफ़ी परेशान है। तो अभी हम इसको इसमें अच्छे से ग्रीस कर रहे हैं पिनों में। तो दोनों पिने हम ग्रीस करेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए अच्छे से ग्रीस करेंगे। इसके भी हम अच्छे से क्लीन करके लगाते हैं फ्रेंड्स। जो भी इसमें डस्ट जमा है उसे हम निकालेंगे। तो देख सकते हैं आप, डिस्क पैड हमने इसमें लगा दिए, ग्रीस भी अच्छे से कर लिए, ये देखिए। तो अब इसका क्लिपर हम लगाते हैं फ्रेंड्स। तो टायर लगाते हैं अब इसमें। तो नेट को हम अच्छे से टाइट करेंगे फ्रेंड्स। तो नेट हमारे टाइट हो चुके हैं।